अक्सर आपने कुछ गाड़ियों के पीछे इस तरीके की लटकती हुई चेन्स को जरूर देखा होगा, लेकिन आपके दिमाग में सवाल आता होगा कि आखिर इन चेन्स का क्या होता है। जिन ट्रक्स में जल्दी से आग पकड़ लेने वाला सामान होता है, उन ट्रक्स में इन चेन्स को इस्तेमाल किया जाता है। इन चेन्स का काम होता है जो फ्रिक्शन की वजह से जो स्टैटिक चार्ज क्रिएट होता है उसको अर्थ में ट्रांसफर करना, जिसके कारण ट्रक्स में आग नहीं लगती है। अगर इन चेन्स को ना लगाया जाए तो ट्रक में आग लग जाएगी, क्योंकि जो स्टैटिक एनर्जी क्रिएट होगी वो किसी के छूने मात्र से ही आग पकड़ लेगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग।